मैं ज़हीरुद्दीन जनरेटर कंपनी से बात कर रहा हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा गोडाउन है सर। अभी हमने ये कमिंस का जनरेटर सेट लोडिंग किया है। सर यहाँ पर आए थे, इन्हें हमसे जेनसेट देखा और ये अभी लोडिंग करा के लेके भी जा रहे हैं। सर अपना अभी फीडबैक देंगे आपको। कैसा लगा सर ये जनरेटर सेट लेके? अच्छा लगा। समद भाई ने इतने लेट नाइट रुक करके हमको डिलीवरी दे दिया, हमें काफ़ी अच्छा लगा। हम लोग नेक्स्ट ऑर्डर जरूर कंपलसरी इन्हें ही देंगे। ठीक है, कहाँ लेके जा रहे हैं सर ये जनरेटर सेट? मंडूप लेके जा रहे हैं। क्या यूज़ है सर वहाँ पर? ये हमने गारमेंट कंपनी में हम लोग यूज़ करने वाले हैं। ऑलरेडी हम लोग ने इनसे 3 जनरेटर बैक टू बैक लिया हुआ है। ओके, थैंक यू सर। आपको भी कोई भी जनरेटर सेट चाहिए 1 किलोवाट से लेके 1000 kVA तक का, तो ज़हीरुद्दीन जनरेटर कंपनी में कॉल करें। थैंक यू सर।